अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। और उम्मीद करती हूँ आप लोगों को जो हमारा पिछला जितना भी काम है, जो भी वर्क मैंने समझाया है, मैं उम्मीद करती हूँ तमाम टीचर्स को, तमाम स्टूडेंट्स को और जितने भी पेरेंट्स हैं उनको बहुत अच्छे से उसकी समझ आ गई होगी। इसके अलावा भी अगर आपकी कोई क्यूरीज़ हैं तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर जो है मुझे वो क्यूरीज़ दे सकते हैं। इंशाल्लाह ताला उस पर भी वर्क आउट हम लोग ज़रूर करेंगे, टाइम को ज़ाया किए बगैर। और हम लोग अपना आज का न्यू टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हमारा न्यू टॉपिक आज का जो है वो है साउंड्स। साउंड्स टॉपिक मैंने क्यों चूज़ किया, इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर दूं कि जो साउंड का टॉपिक है उसका मेन इशू ये है कि बच्चे को हमेशा वहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक का इशू होता है जहाँ पे वो साउंड्स को रिकग्नाइज़ नहीं कर पाता, पहचान नहीं पाता। और उसको जो साउंड्स कंफ्यूज करती हैं, जो कंफ्यूज साउंड्स हैं, वो जब उसको सुनाई देती हैं तो वो उसमें उस वर्ड में मस्ट है मिस्टेक करता है जहाँ पे उसे साउंड में कंफ्यूजन आ जाती है। तो आज का हमारा टॉपिक कुछ इसी बात से रिलेटेड है कि बच्चे की साउंड्स को किस तरीके से क्लियर करवाना है और उसको साउंड्स करवाते वक्त हमने कौन सी बातें जो हैं वो समझानी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट लेटर इज ए। नॉर्मली हम लोग बच्चों को इसको क्या पढ़ाते हैं, ए, बट इसकी साउंड अब देखें कहाँ और कैसे कैसे इस्तेमाल होती है। ये की साउंड में भी ये आता है, अलिफ की साउंड में भी आता है, आ में भी आता है और आइन की साउंड में भी ये आता है। एग्जाम्पल, आंट, कैट। अब खा, ए ई की साउंड आ गई, यानी कि छोटी ए की साउंड आ गई। आंट, आंट में आ की साउंड आ रही है। लेटर एक्सचेंज है बट डोंट वरी, हम बी को ही पहले डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है बी। अब बी को मैं बे और छोटी ए बी भी लिख सकती थी, बट साउंड इसकी बी नहीं है। आप वर्ड अगर मैं फॉर एग्जांपल मैं आपको बेबी वर्ड बोल दूं तो बेबी में बी बी तो नहीं हम उसको बोलते ना, बेबी बोलते हैं, तो बे की साउंड ही हमारी यूज़ की जाती है। नेक्स्ट बा, बा एंड जैसे बॉल, बॉ, बा, मतलब ये साउंड्स हमारी यूज़ हो रही हैं एग्जाम्पल में। नेक्स्ट वर्ड ख, फोनिक साउंड में ख, सी, सी, सी की साउंड हम बच्चे को पढ़ाते हैं सीन, सीन की आवाज़ में भी पढ़ाते हैं और काफ, कश वाले काफ की आवाज़ में भी पढ़ाते हैं। लाइक केक में इनिशियल साउंड, स्टार्टिंग साउंड जो है वो काफ की साउंड आ रही है और सिटी में इनिशियल साउंड जो है वो सीन की आ रही है। ठीक है, लेकिन सीन की साउंड कौन से ऐसे लेटर्स हैं जिनके साथ मिलके वो सी की साउंड क्रिएट कर देता है, सी वाई, सी ई। एग्जाम्पल में मैंने ये दो वर्ड्स भी आपको यहाँ दे दिए हैं, एंड सी आई, यानी कि मैक्सिमम पे बात की जा रही है। कभी भी आप 100 पे बात नहीं करते, मैक्सिमम पे बात की जा रही है। आप बच्चे को कहें कि मैक्सिमम ऐसा होता है। नेक्स्ट लेटर डी। डी में ड, डाल की साउंड भी होती है और दाल की साउंड भी होती है समटाइम। डीड, डीड, डाल की साउंड, और अगर नाम दाइम, दाल की साउंड, दोनों साउंड्स यूज़ हो रही हैं। ई, ई में तशदीद यानी कि झटका। तशदीद का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा झटके से पढ़ना, पावर से पढ़ना, एक पावर को फील करना। एग्जाम्पल पे वर्ड हमने दिए हैं, छोटी ए की साउंड आती है बेड। अब ब के बाद ई की जो साउंड है वो सिर्फ बहुत ही मामूली सी फील हुई आपको, लेकिन आपने बी और ई को आपस में इसने क्या कर दिया, जोड़ दिया। बेड, फ्री, फ्री, ठीक है, छोटी ए की साउंड। नेक्स्ट एफ, फ की साउंड आएगी आपको, फास्ट, फॉर्म। नेक्स्ट है ग। ग में गाफ की आवाज़ भी आपको बहुत जगह पे सुनाई देगी, आपने बच्चों को इस चीज़ के लिए बताना है। और बहुत सारी जगहों पर जीम की आवाज़ भी सुनाई देगी, लाइक ग्लैड, गाफ की साउंड है, लार्ज, जीम की साउंड है। नेक्स्ट एच, एच में आपको साउंड हे की भी सुनाई देगी,
इस हे की भी सुनाई देगी और इस हे की भी सुनाई देगी। बच्चे को साउंड बताते हुए कभी भी कंफ्यूज नहीं करना, ये बात याद रखिएगा। एज अ टीचर आपने हर चीज़ को बड़ा खोल के बच्चे को बताना है, ठीक है। तो हा जो है इसमें तीनों ही यूज़ हो जाएंगे। मैंने एग्जाम्पल एक ही दी है क्योंकि नॉर्मली 99% जो है वो हा की ही साउंड करता है। होटल, आई में आपको सम टाइम अलिफ की आवाज़ आती है, सम टाइम छोटी ए की आवाज़ आती है और सम टाइम आइन की आवाज़ आती है। बट आपको बहुत ज़्यादा जो चीज़ फील होती है वो है ज़ेर की आवाज़। कहीं पर जब आपने किसी चीज़ के नीचे, जैसे हम अलिफ मद्दा हमज़ा छोटी ए आई अगर वर्ड लिखें तो उसमें ज़ेर की आवाज़, लाइट, सिट, ठीक है, ज़ेर की आवाज़ पे आपने गौर करना है और छोटी ए की आवाज़ पे। जा, जे की साउंड, जंप, जंप, जीम की साउंड पे ही ये हमें हमेशा से दिखाता है, सिंगल साउंड है इसकी। जिनकी साउंड्स चेंज और डबल हैं वो भी मैं बताती जा रही हूँ साथ साथ, कंफ्यूज साउंड्स इन्हें बोलते हैं। के खे की आवाज़ भी देता है, काफ की आवाज़ भी देता है। 99% काफ, बहुत सम टाइम खे की साउंड भी देता है, ठीक है। सम टाइम जैसे काफ की आवाज़ में काइट। एल, लाम की आवाज़ देता है, फुल लाम की साउंड दे रहा है एंड पे। लव, लाम की साउंड दे रहा है स्टार्टिंग में। एम, मा, मीम की आवाज़ देता है, मा, मीम की आवाज़ देता है। सम टाइम आपको फील होगा मीम अलिफ मा, सम टाइम फील होगा आपको मीम। मदर, मदर। एन, नून की ही आवाज़ देता है, सिंगल साउंड वर्ड है ये। नेस्ट। ओ सम टाइम आइन की आवाज़ देगा, सम टाइम ओ वाव की आवाज़ देगा, सम टाइम अलिफ और वाव की साउंड देगा, यानी कि कंफ्यूज साउंड्स हैं इसके अंदर भी। स्लो, फूल में ऊ की साउंड है, स्लो में ओ की साउंड है, ओ की साउंड है। तो मर्जिंग साउंड्स हैं ये। अब नेक्स्ट है पी में ए की साउंड है, पा। अब इसके साथ अगर कोई वर्ड जुड़ते हैं तो साउंड हल्की फुल्की चेंज होती है, बट पी की अपनी एक ही सिंगल साउंड है, पा। पुट, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको एक वर्ड दिया। क्यू, काफ की सिंगल साउंड है, सिंगल साउंड वर्ड है ये भी। आर डबल साउंड वर्ड है। एग्जाम्पल्स, रेस, रे की साउंड है, स्टार्ट, रे की साउंड आपको फील होगी, तो ये भी थोड़ी सी कंफ्यूज साउंड है। एस में स्वाद और सीन दोनों साउंड्स आपको फील होंगी। स्ट्रिक, सॉल्ट, स्ट्रिक में स्वाद की साउंड आपको मिलेगी, सॉल्ट में सीन की, जहाँ पे सीटी की साउंड होगी वो एस है, ठीक है। ये बच्चों को ये चीज़ आपने क्लियर करनी है। टे की साउंड भी करता है, तोएं की साउंड भी करता है और ते की भी करता है, यानी कि टे, त्वा और ते तीनों की साउंड करता है। टेबल, टे की साउंड। बैटर, टे की साउंड, ठीक है। तो 80-90% टे की साउंड करता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इसी को आप टी को THE द वर्ड आप यूज़ करते हैं, ठीक है, या दोज, ठीक है, तो तब थोड़ा बहुत आपको साउंड ते की भी फील होती है। नेक्स्ट यूनिफॉर्म, अगर मैं वर्ड यूज़ करूं, यूज़ हो रहा है। अगर मैं यूज़ वर्ड यूज़ कर रही हूं तो भी यूज़ हो रहा है, यानी कि यू की साउंड ही आ रही है। अप में अलिफ की साउंड आ रही है, ठीक है। आइन की साउंड भी इसी तरीके से बहुत जगहों पर
फील होती है, जो साउंड्स फील होती हैं वो साउंड्स भी मैंने साथ लिख दी हैं। वी, वी, वाव की साउंड, सिंगल साउंड आप बच्चे को बता सकते हैं। वी, वी में आपने साउंड के साथ उसे बताना है। वी में आपने नीचे जेर की साउंड बतानी है और डब्ल्यू में आपने वी छोटी को साथ मिला के साउंड बतानी है। वेरी, वेल, स्लो, यानी कि ओ की साउंड भी आती है। नेक्स्ट एक्स, एक्स नेक्स्ट लेटर है हमारा, जिसमें बाज़-औक़ात आप देखें ये जे की साउंड भी करता है, काफ की साउंड भी करता है, सीन की साउंड भी करता है और एक्स एक्स की साउंड भी करता है। लाइक दैट बॉक्स, बॉक्स में एक्स अपनी एक्स की साउंड कर रहा है। एक्सलोफोन में जे की साउंड करता है। एक्सरे में काफ की साउंड करता है। ठीक है, एग्जाम्पल्स तो बहुत सारी हैं। मैंने अब हर वर्ड की अगर एग्जाम्पल्स के बारे में बात करने हैं तो मेरा ख्याल है सिर्फ उसी के बारे में एक पूरी वीडियो बन जाती है। नेक्स्ट लेटर वाई, वाई में आप देखें वाई ई की साउंड, यानी कि छोटी ए की साउंड आ रही है और ये छोटी ए की साउंड के साथ हमज़ा की साउंड भी हल्की सी फील करता है। वाई, वाई। नेक्स्ट जेड, जेड ज़ेब्रा, ज़िप, ज़ोए, ज़ौद, ज़े, ज़ाल, तमाम वो चीज़ें जिनकी साउंड्स जेड से मैच करती हैं, मैंने वो तमाम यहाँ लिख दी हैं और 2 एग्जाम्पल्स भी आपको दे दी हैं। बच्चों को ये लाजमी करवाइएगा, इसको करवाने से बच्चे के स्पेलिंग में बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट आएगी और सिर्फ इम्प्रूवमेंट नहीं आएगी, वो आहिस्ता आहिस्ता जो है साउंड्स को रिकॉग्नाइज करने शुरू हो जाएगा। मैं अपने हर लेक्चर के लास्ट में या मैं अपनी हर वीडियो के लास्ट में आप लोगों को एक बात ज़रूर कहती हूँ कि बच्चों को जब भी आप कोई काम करवाने लगें तो स्टार्ट में उन्हें बहुत ज़्यादा आप जो है मुश्किल काम, मुश्किल टास्क मत दें, क्योंकि उसकी वजह ये होती है कि जब आप मुश्किल टास्क देते हैं तो बच्चा घबरा के उस काम से पीछे हो जाता है। साउंड्स वे में करवाएं, राइम वे में करवाएं आप साउंड्स को, और जब आप राइम वे में साउंड्स को करवाएंगे तो बच्चे बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। और मैं अनकरीब इंशाल्लाह एक ऐसी वीडियो अपलोड ज़रूर करूँगी जिसमें मैं राइम वे में साउंड्स को करवाऊँगी, तो इस चीज़ से आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी बच्चों को करवाने को। एक बात याद रखिएगा कि अगर इमारत की बुनियाद मजबूत होती है तो वो इमारत बहुत देर पा जो है कायम रहती है। तो अगर बच्चों की बुनियाद हम मजबूत रखेंगे, मजबूत कर देंगे एक दफ़ा, तो वो बच्चे कभी भी ज़िंदगी में लड़खड़ाएँगे नहीं, चाहे वो किसी भी लेवल पे और कहीं भी चले जाएँ। तो एज़ अ टीचर हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग एज़ अ पेरेंट्स या टीचर कि हम लोग बच्चे को ऐसी तालीम दें जो कि कॉन्सेप्ट बेस हो। आप रट्टे सिस्टम को ख़त्म करें, कॉन्सेप्ट बेस्ड स्टडीज़ बच्चों को दें। बहुत शुक्रिया, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आप सब मेरी दुआओं में हमेशा हैं, तमाम टीचर्स, तमाम पेरेंट्स और वो तमाम बच्चे जो मतलब हमारा आने वाला मुस्तकबिल हैं। मेरी बहुत सारी दुआएं हैं उन सब के लिए, और स्पेशली असातिज़ा और पेरेंट्स के लिए जो हमारे आने वाली नई नस्ल को तैयार कर रहे हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अगर चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली हमारी हर न्यू वीडियो मिल जाए। और अगर आपको इस वीडियो में कोई भी ऐसी क्यूरीज़ हों तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।